नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास वन प्लस का कोई सा भी फ़ोन हो, आप किस तरह से माइक की प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। जैसे कि आप ब्लॉगिंग वगैरह के लिए इस अगर फ़ोन का इस्तेमाल करते हो, साउंड रिकॉर्ड करते हो, तो बैकग्राउंड में नॉइज़ आता है, तो आप एक्सटर्नल माइक्रोफ़ोन का इस्तेमाल करते हो और इस केस में 2 तरह की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। एक तो एक्सटर्नल माइक्रोफ़ोन आपका काम नहीं करता है और दूसरा कि एक्सटर्नल माइक्रोफ़ोन लगाने के बाद भी बैकग्राउंड नॉइज़ आपको मिलता है। तो देखो, सबसे पहले बात कर लेते हैं काम नहीं करने पे। अब देखो, पुराने वाला अगर आप वन प्लस इस्तेमाल कर रहे हो कोई मॉडल, तो उसमें ऐसा हो सकता है कि कुछ इस टाइप का जैक मिल जाए, है ना? और अगर नया वाला इस्तेमाल करोगे तो फिर उसमें आपको कुछ इस टाइप का यूएसबी सी पोर्ट वाला आपको माइक्रोफ़ोन लेना होगा, है ना? अब यहाँ पे ना आपको अब इस वाले में तो कोई एप्लीकेशन नहीं होता है, इस वाले माइक्रोफ़ोन को अगर कनेक्ट करते हो तो ये कनेक्ट करते हो तो एप्लीकेशन होता है। तो चलो एप्लीकेशन की बात बाद में करूँगा। सबसे पहले तो आपको क्या करना होता है ना कि अगर एक्सटर्नल माइक्रोफ़ोन इस्तेमाल करते हो तो मोबाइल के सेटिंग में चले जाना है और सेटिंग में जा कर के ऐसे स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करोगे साउंड का ऑप्शन आएगा, देखो साउंड एंड वाइब्रेशन है ना? अब इसमें जाना है और एडवांस सेटिंग पे जाना है, डिफ़ॉल्ट रिकॉर्डर पे जाना है और आपको यहाँ पे ऐड ऑन कर लेना है ना? अब ऐड ऑन और ये ऑटो सेलेक्ट क्या है? देखो, ऑटो सेलेक्ट करते हो ना जब भी माइक्रोफ़ोन आपका काम तो करता है, लेकिन जैसे कि आपका माइक प्रॉपर माइक में गेन नहीं है, माइक प्रॉपर ऑडियो कैप्चर नहीं कर रहा है, तो मोबाइल के इंटेलिजेंस को यानी कि मोबाइल का जो अपना दिमाग है, उसको जहाँ से ऑडियो बेटर लगती है ना, वहाँ से वो ऑडियो लेना स्टार्ट कर देता है। और अगर आपने ऐड ऑन कर दिया तो आपने इसको कमांड दिया है कि भाई कुछ भी हो जाए, आपको ऑडियो जो लेनी है एक्सटर्नल माइक्रोफोन से ही लेनी है। तो ये दोनों ही केस के लिए हो गया। जैसे कि ये वाला जो फ़ोन है, अब इसमें तो देख सकते हो वो 3.5 जैक नहीं है, लेकिन अगर वो वाला है तो वो वाला के लिए या फिर यूएसबी सी पोर्ट दोनों के लिए सेम चीज़ को है। अब यहाँ पे सवाल आ जाता है कि चलो आपने यहाँ पे ऐड ऑन कर दिया है और माइक्रोफोन भी लगा दिया है ना? अब चूंकि इसमें यही लग रहा है तो मैं यही लगाऊंगा और आप कोई वीडियो या फिर ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे हो, तो अब यहाँ पे फिर भी आपको बैकग्राउंड में नॉइज़ देखने को मिलता है। तो देखो, पहला तो ये हो सकता है कि आपका माइक्रोफोन सही तरीके से यहाँ पे कनेक्ट नहीं हुआ है। अब यहाँ पे जैसे ही कनेक्ट करोगे माइक्रोफोन या फिर हेडफोन का सिंबल आपको शो करेगा, है ना? देखो यहाँ पे स्टेटस बार में शो कर रहा है ना? तो ये कनेक्टेड है। अब कनेक्टेड ना होने की वजह से सही तरीके से या फिर डिटेक्ट ना होने की वजह से आपको ऑडियो में बैकग्राउंड देखने को मिलता है, क्योंकि वो ऑडियो यहाँ से रिकॉर्ड ना हो करके आपके मोबाइल के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड होती है। अब यहाँ पे कनेक्टेड है, लेकिन फिर भी अगर बैकग्राउंड में नॉइज़ आता है ऑडियो वीडियो में, तो इसके लिए आपको कस्टमाइज़ेशन करना होगा। जैसे कि जस्ट फॉर एग्जांपल, अब ये वाला फ़ोन है मेरे पास, है ना? ये गूगल पिक्सल है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब इसमें भी यही सी पोर्ट है, तो इसमें देखो ये रोड का एक एप्लीकेशन है, तो अगर बढ़िया क्वालिटी का माइक है आपके पास तो उसका एक एप्लीकेशन होता है। अब इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से या फिर जो भी माइक आप लिए हो उसके यूज़र मैनुअल के हिसाब से आप इंस्टॉल कर सकते हो। अब जैसे ही मैं कनेक्ट करूँगा तो हमेशा एप्लीकेशन ओपन होकर के आ जाएगा, या फिर ओपन नहीं होता है, जब भी आप ओपन कर सकते हो। तो देख सकते हो यहाँ पे ओपन हो गया। अब यहाँ पे आपको क्या चेक करना है, अभी मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ लेकिन डिटेक्शन यहाँ तक आ रहा था, यानी कि जो मेरा गेन है वो ज़्यादा है। अभी भी मुझे थोड़ा सा कम करना होगा। तो यहाँ पे स्टेशनरी मोड पे आपको सेट करना है कि डिटेक्शन ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कि वही ऑडियो डिस्टॉर्शन होता है ना? तो ये सेट हो गया। अब आपको बार बार ये सेट करने की ज़रूरत नहीं है। अब आप यहाँ पे अब इस एप्लीकेशन को आप क्लोज कर दो, इसका कोई मतलब नहीं बनता, ठीक है? अब जो सेट आपने एप्लीकेशन में कर दिया है ना, वही सेट होता है पहले से, और फिर आप कैमरे से ये वीडियो बनाओ या फिर ऑडियो रिकॉर्ड करो, आपको बैकग्राउंड में ब्लर देखने को नहीं मिलेगा। और इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है, तो आप चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।